देख, अरे रहने दो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। और उसमें से निकालूंगा फिर मुझे माउंट अनमाउंट करने में दिक्कत होगी, या तो फिर अंदर रख दो। ले क्या होता है साइलेंसर? सब खुला है। एक बार स्टॉक पे स्टार्ट करो। अरे नहीं, सब फटा। नहीं होगा अंदर साइड से ना। हुआ, लुक भी अच्छा आ रहा है और साउंड बहुत बेसी और भारी साउंड है, भारी साउंड है। देख पैर और फील हो रहा है पूरा। और यहाँ पे थोड़ा अभी एयर लीक हो रहा है, जब पूरा टाइट हो जाएगा ना तो ये जो बीच बीच में थोड़ा थोड़ा टक टक कर रहा है